रात के बचे हुए चावल से आप कई तरह के स्वादिष्ट नाश्ते बना सकते हैं। एक बड़े बाउल में बचे हुए चावल लें और उन्हें हाथों से अच्छी तरह मैश कर लें। अब इसमें बेसन, कटा हुआ प्याज, हरी मिर्च, अदरक, हरा धनिया और सभी सूखे मसाले डालें। सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाएं। अगर मिश्रण बहुत सूखा लगे तो 1-2 चम्मच पानी छिड़कें ताकि ये पकौड़े बनाने लायक हो जाए। तेल गरम करें। चावल मिश्रण को गोल आकार में गरम तेल में डालें। सुनहरा भूरा और कुरकुरा होने तक डीप फ्राई करें। गर्मा गर्म चावल के पकौड़े टोमेटो केचप या हरी चटनी के साथ।